किन नीतियों के कारण आज आप लोग भारत बंद बुलाए? मोदी का तो जब से मोदी आया है तब से जन विरोधी नीति जो है, जन विरोधी नीति एक एक करके पूरा लाकर और तमाम लोगों को इस देश के तबाह कर रहा है, संविधान को ख़त्म कर रहा है, लोकतंत्र को ख़त्म कर रहा है। अभी लेकिन जो किसान का जो भर्ती जो 3 काला कानून लाया है, और ये 3 काला कानून आम का लिए संकट है, इस देश के लिए संकट है। और इस 3 काला कानून को वापस लेने के सवाल पर आज हम लोग रोड में उतरे हैं। किस चीज़ को बंद करवा रहे हैं आप लोग? बंद जो इमरजेंसी सेवा है, ज़रूरत जो है उसको छोड़ के बाकी सारी चीज़